दोस्तों अक्सर हम कुछ इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलते हैं कि मैं कार वॉश करवाता हूँ, मैं कपड़े साफ़ करवाता हूँ, मैं प्रोजेक्ट कंप्लीट करवाता हूँ। तो दोस्तों जहाँ पे भी हम करवाता हूँ यूज़ करते हैं या फिर करता हूँ, तो दोस्तों वहाँ पे हम यूज़ करेंगे गेट का। तो दोस्तों एग्जांपल ले लेते हैं कि मैं कार वॉश करवाता हूँ, आई गेट माई कार वॉश्ड। अगर हम बात करें कि दोस्तों मैं कपड़े साफ़ करवाता हूँ, तो दोस्तों यहाँ पे हम यूज़ करेंगे आई गेट माई क्लोथ वॉश्ड या फिर आई गेट माई क्लोथ क्लीन्ड। अगर हम बात करें दोस्तों कि मैं प्रोजेक्ट कंप्लीट कराता हूँ, आई गेट माई प्रोजेक्ट कंप्लीटेड। अगर हम बात करें दोस्तों कि मैं जूते साफ़ करवाता हूँ, आई गेट माई शूज़ क्लीन या फिर दोस्तों पॉलिश्ड। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। आपके सपोर्ट की तो जो है दोस्तों वो बहुत ज़रूरत है। थैंक्स।